बेबी की तबीयत काफ़ी ज़्यादा ख़राब है। अभी तक फ़ीवर थोड़ा भी कम हुआ है, बट उसको काफ़ी ज़्यादा खांसी हो रही है, सर्दी बहुत ज़्यादा, कंजेशन हुआ है उसको बहुत ज़्यादा है। ठीक होने का नाम नहीं ले रहा। 10-12 दिन के ऊपर हो गया इसकी तबीयत ख़राब हुए और अभी तक नहीं ठीक हो रहा। मुझे इतना ज़्यादा टेंशन हो रहा है बच्चों का कि मैं और किसी चीज़ में मेरा दिमाग ही नहीं लग रहा है। सिर्फ़ और सिर्फ मेरा ऐसा लग रहा है कि बस बच्चे कैसे भी करके बच्चे ठीक हो जाए मेरी, और कुछ भी नहीं चाहिए मुझे। और कुछ पसंद ही नहीं आ रहा, ना कुछ काम करने का मन कर रहा है, ना कुछ कर रही हूँ मैं। सिर्फ़ और सिर्फ इसको ही दिन भर गोदी में लेके बैठी रह रही हूँ। छोटी बेबी को भी बेचारी को, उसको भी सिर्फ फीड कर रही हूँ और उसको भी बेबी से थोड़ा सा दूर ही रख रही हूँ, क्योंकि इसको सर्दी है, फ़ीवर है, तो कहीं उसको ना हो जाए। वो तो और भी अभी न्यूबॉर्न है, उसको ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी। तो भी समझ ही नहीं रहा है क्या करूँ।